ये देख सकते हैं टाटा जस्ट है 2016 की। ये सीएनजी पे कस्टमर हमारे पास बोरीवली से आए हैं और ये भैया हमारे बहुत पुराने कस्टमर है। हाँ। मालिक, आपने सीएनजी कब लगाया था? 2021 अगस्त में लगाया था। और आपने OBD2 लगाया था लोवाटो का, बराबर। और आपको ये बताएंगे आपने कितने किलोमीटर पे गाड़ी सीएनजी लगाया था? तब चली थी 25,000 किलोमीटर चल गई थी जब आपने सीएनजी लगाया हाँ। था। उसके बाद आपको गाड़ी में क्या फॉल्ट आ रहा था, बताएंगे जरा? सबसे पहले तो इसका सेटिंग ही बात बिल्कुल बेकार था। मतलब लाइक गाड़ी को मतलब स्टार्ट करनी है फर्स्ट गियर पे तो 2000 RPM पे मैं उठा रहा था। गाड़ी पिकअप ले रही थी। तो सर आपको हमारा मालूम कैसे पड़ा? ये मतलब माउथ टू माउथ बोलेंगे, मेरे फ्रेंड है क्या कहते हैं, मनीष गुप्ता है जो, हाँ मनीष भाई, जिन्होंने हमारा भी बहुत सपोर्ट किया हमारे को। बराबर, उनके थ्रू आपका पता चला था। हाँ जी। फिर हम यहाँ मैं लेके आया गाड़ी और मतलब मैं बोलूँगा पहला एक्सपीरियंस था मेरा सीएनजी लगाने के बाद। 3 जनों को दिखाया था मैंने, तीनों जनों से मेरा बिल्कुल भी मतलब सेटिस्फैक्ट्री काम नहीं रहा। मेरी गाड़ी बहुत धक्के मार रही थी, पिकअप में बिल्कुल कुछ नहीं था। अभी मैं जैसे चढ़ाई में चढ़ा रहा हूँ, जो भी हमने किया है, ये हैवी चढ़ाना है, देखिए। हाँ, उसमें भी मतलब कितने स्मूथली मैं, ये गाड़ी सीएनजी पे, हाँ देख सकते हैं 1500 RPM पे 1400 RPM पे सर कितने गाड़ी चढ़ाया। हाँ बराबर, ऑलमोस्ट 30 डिग्री का है ये जिसको हमने चढ़ाया है। हाँ जी। और स्मूथली चढ़ाया है 1500 RPM पे। हाँ जी। आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आया? कुछ प्रॉब्लम नहीं आया है। सर आप मुझे बताओ, आप हमारे पास 2023 में आए थे गाड़ी लेके? बराबर 22 में मतलब 1 साल के अंदर ही आप मेरे पास आ गए थे? 4-5 महीने में, मतलब जनवरी फरवरी की ही बात है। अच्छा, जनवरी फरवरी 5 महीने में सर हमारे पास आए थे। गाड़ी चल नहीं रही थी और उस टाइम इनका 25,000 किलोमीटर चली थी, बराबर। हाँ। जो आपने सीएनजी मेरे को बताया, बराबर। उसके बाद अभी आपको मैं बताऊंगा कि सर का किलोमीटर, हाँ आप देख लीजिए, ऑलमोस्ट 1 लाख होने वाला है। 1 लाख होने वाला है। 250 किलोमीटर बचा है। सर आप मुझे बताओ, अभी गाड़ी आपका कैसा चल रहा है? एकदम स्मूथ। गाड़ी में लैगिंग वगैरह, पिकअप वगैरह कुछ प्रॉब्लम नहीं है। जब मैं सर्विसिंग कराता हूँ, जब भी मेरा मेजर सर्विस होता है, तब मैं आपके पास आता हूँ कि भाई मेरे को एक बार जरा इसका सेटिंग आप चेक करो। और आप जो सोच के आए थे मेरे पास काम मिला वैसा? बिल्कुल। पहले तो मुझे उम्मीद नहीं थी कि मेरी गाड़ी इतनी स्मूथ चलेगी। हाँ जी। जो मुझे मिली है। ओके, सीधी बात है। नहीं तो मेरे जो 3 जनों को दिखाने के बाद मेरी उम्मीद तो छूट चुका था कि और यार नहीं होगा। मुझे लगता है कंपनी फिटेड सीएनजी जाना चाहिए, क्योंकि ये टर्बो चार्ज इंजन है। लेकिन आपने जब मेरे को पहली बार जो 3 मिनट का जो सेटिंग में 3 मिनट जो हुआ था, उसके बाद जब मैंने सेकंड गियर पे वो 1500 RPM पे जो गाड़ी उठाई थी, हाँ जी, आपने बोला था कि मेरे को एक बार सेकंड गियर पे उठा के देखो। हाँ जी। मैं वो उठाया था, तब मेरा पूरा कॉन्फिडेंस आ गया था कि भाई गाड़ी सही जगह आई है, सही मैकेनिक के हाथ में आई है। तो आप इसके लिए अपना देखो, आज सर अपना सब अभी मंडे टू फ्राइडे सब ऑफिस वाले वर्किंग रहता है, तो आज अपना टाइम निकाल के आए, क्योंकि कल आने वाले थे। कल ऑलरेडी मेरे पास बहुत काम था, तो मैंने आपको बोला सर आप आज मत आओ, क्योंकि क्या होएगा, आप आओगे खड़े रहोगे मतलब नहीं है। तो सर को मैंने आज बुलाया वर्किंग डे पे, और सर अपना जो भी लेके आए, हाफ डे लेके आए, वापस जाएंगे काम पे। तो हम लोग जो बोलते हैं वही काम करते हैं सर। बराबर। ऐसा तो नहीं है कुछ बोला कुछ गया हो, किया कुछ गया हो। नहीं, बिल्कुल आपके सामने काम होता है। बराबर। आपके सामने काम हुआ था आपका पहले भी, आज जब पहले भी सामने ही हुआ। और जो किया था ऐसे आपको बोला था ये खराब है वो खराब है, वैसा कुछ भी नहीं। जो भी था आपके सामने सेटिंग एकदम प्रॉपर किया, पहली बार में ही होगी। पहली बार में ही गाड़ी एकदम सॉल्व होगी। और जब से लेके अब तक आप चला ही रहे हो। आपको कोई दिक्कत आई? कुछ नहीं, क्योंकि आपको 22 में दिक्कत आती तो आप मेरे पास आते ही नहीं 25 में। आज 25 चल रहा है, वो भी जून, वो भी। हाँ, ऐसा नहीं, आज हमारा रिलेशन भी अच्छा बन गया। मैं यार लास्ट टाइम मैं सिर्फ आपके पास में आपकी शादी होने वाली थी तब आया था। हाँ, जस्ट एक वो इसके लिए कराने 1.5 साल पहले। हाँ, सिलेंडर का, हाँ ये करने के लिए पूरी फैमिली आई थी। बराबर है ना? बराबर। तो आपने खाली रिन्यूअल के लिए आए थे। उस टाइम भी आपकी गाड़ी बराबर चल रही थी। बराबर, एकदम 1.5 साल हो गया ये बात को मेरे हिसाब से। बराबर, क्योंकि मेरी आपकी शादी में, हाँ, शादी को भी 1.5 साल हो गया। तो जब ही आए थे भैया, और जो था इनका एकदम सामने काम किया, सामने एकदम प्रॉपर करके देते। और सर हमारे पास बाजू से नहीं आए हैं, 30 किलोमीटर दूर से आए हैं ट्रैफिक में, क्योंकि क्या होता है बोरीवली वेस्टर्न साइड में बहुत ट्रैफिक होती है। पूरा वेस्टर्न से अपना सेंट्रल में आना, घोड़बंदर रोड पे आना
तो जाम होता है। तो सर जो भी सोच के आए थे वैसा ही काम करते। और क्या है, एक आदमी का प्यार होता है तो बोलते हैं चलो ठीक है, एक रिलेशन बना है, काम भी बढ़िया होता है तो चलो वहीं जाके कराएंगे, तो दूसरी जगह भटकना नहीं पड़ेगा। क्योंकि क्या होता है, लोग पैसा लेते, ऐसा नहीं है कि कोई भी काम किसी का भी फ्री में करेगा, वो तो अपना चार्जेस लेगा ही। मगर क्या होता है, जो चार्जेस जो आदमी लेता है वो काम प्रॉपर नहीं होगा तो कस्टमर क्या सोचता है, अरे मेरा डबल पैसा जा रहा है और काम भी नहीं हो रहा। तो उस वजह से बंदे की जो बाहर की फिटिंग है, जो कंपनी फिटिंग में लोग इसके लिए भागते हैं, आउट फिटिंग में आप प्रॉपर काम करके दोगे, कस्टमर हमेशा आपके साथ ही जुड़ा रहेगा। बराबर है ना। बराबर। और जैसे आपने मेरे को बताया, आपने CNG लगाने के बाद भी आपको एक 15,000 रुपये एक्स्ट्रा खर्चा आ गया था। हाँ, मेरा कूलिंग कॉइल उड़ा दिया था जब पहली बार जब फिटिंग हो रही थी। तो आपका जिस दिन फिटिंग हुआ उसी दिन अभी कस्टमर ने अपना CNG का पैसा लगाया। क्योंकि क्या होता है, छोटी अमाउंट में तो CNG लगती नहीं है, कम से कम 60,000 रुपये जाता है, ऊपर से 15,000 रुपये का अलग खर्चा आ गया, क्योंकि COBD2 महंगी आती है। हाँ, सबसे महंगा किट है, महंगी किट है। तो अब उसमें कस्टमर को 15,000 का भी एक हेडेक आ गया। अब उसमें अभी कस्टमर क्या सोचेगा। तो ये सब चीज़ें रहती है और काम एकदम प्रॉपर होगा तो कस्टमर कभी नहीं छोड़ के जाता। क्योंकि क्या होता है, कस्टमर यही चाहता है कि मेरी गाड़ी स्मूथ चले। गाड़ी जैसे मैंने ली है, सुबह उठे बंदा स्टार्ट करे CNG पे, क्या चलो मैं अपना निकले, अपने आप बंदे को ऑफिस में जाना रहता है। अब वो दर दर भटकेगा, तो उस वजह से क्या होता है, कस्टमर का माइंड पूरा ख़राब हो जाता है बाहर CNG वालों के पास। इसके लिए बोलते हैं कंपनी से CNG लो, क्योंकि कंपनी वाले एकदम जो एक गाड़ी में CNG लगाए वैसे ही दूसरी गाड़ी में CNG लगाएंगे। वो उनका ये नहीं रहता उसका किट इधर लगाए तो उसका वॉल उधर लगाए। बराबर ना। बराबर। कोई भी किट ले लो, किधर की भी महाराष्ट्र की ले लो, गुजरात दिल्ली किधर की भी ले लो, उनका पोजीशन बना है किट का वो उधर ही लगेगा। उन लोग R&D करके ही लगाते हैं। तो क्या होता है, बाहर वाले अरे हमारे को 2 घंटे में फिटिंग करके दूसरा गाड़ी लगाना है, तो उस वजह में क्या होता है, कस्टमर ने तो पैसा दिया है, कस्टमर तो फ्री में नहीं दे रहा। हाँ। तो उस वजह से कस्टमर फंस जाता है। तो कस्टमर भी जाएगा, सब कुछ अपनी तरफ से हर बंदा चाहता है कि काम होवे, कोई नहीं चाहता कि काम ना होवे। आपने भी तो सर पेमेंट दिया ही था पूरा दिया। अगर उसके बाद भी आपकी गाड़ी नहीं चलेगी तो आप क्या बोलोगे, आप मेरे को बताओ। आपका बाहर का ट्रस्ट बनेगा? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। तो अभी आपने, हम तो देखो, हम लोग अदरवाइज हम लोग कंपनी का भी काम करते हैं। मेरे पास अभी एक ऑल्टो लगी है कंपनी फिटिंग CNG, उसका डायरेक्ट लीकेज हो रहा है, तो वो सब काम करेंगे, आपको बताएंगे। मगर क्या होता है, ऐसे कंपनी का ही ये नहीं है सिर्फ काम कंपनी वाले करके दे, कंपनी तो बाद में, CNG तो कितने टाइम पहले से आई हुई है। बराबर। तभी कंपनी ने उस चीज़ को पकड़ा ना। तो हमारा यही काम है, कोई भी गाड़ी हो एकदम अच्छे से करके दो, कस्टमर खुश होना चाहिए। क्योंकि कस्टमर पे करता है, कोई भी ऐसा कस्टमर नहीं है कि जो बोलेगा भाई आप मेरे को छोड़ दो। बराबर है ना। बराबर है। कस्टमर अभी 10 जगह काम करा के आएगा, उसका काम नहीं होएगा तो तीसरे बंदे को बोलता है भाई जब मेरा काम चलेगा 10 दिन में गाड़ी चलाऊंगा तभी मैं पैसा दूंगा। ऐसे कस्टमर भी बोलते, क्यों? क्योंकि वो 10 जगह पैसा दे के फंस जाते। और तो आप भी एकदम प्रॉपर काम कराओ, और आप लोग जो भी मेरा वीडियो देखता है एकदम प्रॉपर काम करें और ऐसा ही काम कराए। क्योंकि क्या होता है, कस्टमर को नॉलेज नहीं होती। मेरे पास बहुत कस्टमर आते हैं जिनको नॉलेज नहीं है, इधर उधर भटक के कोई भी किट लगा दिया, फंसा देते, बाद में बोलते अरे यार मैं तो फंस गया। तो ये सब चीज़ें रहती है, हम लोग वो सब काम नहीं करते। बराबर है ना भाई। और आपके सामने ही काम करते हैं हम लोग। आप कस्टमर के हम सामने ही काम करते हैं, कोई भी कस्टमर हो। ऐसा नहीं है कि ये अभी हमारे एकदम पर्सनल है, गाड़ी इनको चलानी है, हमारे को नहीं चलानी, हम तो सेट करके दे देंगे। आप मेरे लिए 2 वर्ड बोलोगे, उसमें कोई खुश नहीं होता। उसमें क्या, जब कस्टमर हैप्पी होगा तो कस्टमर एकदम पॉजिटिव रिव्यू ही देगा। बराबर है ना। ये बात बराबर है। क्योंकि आज आप मेरे पास 2022 से जुड़े हो, तो हमने आपका काम किया तो ही आप हमारे साथ जुड़े। हर बार 30 किलोमीटर चला के 30 किलोमीटर इतना ट्रैफिक रहता है बोरी वाली साइड में, आप क्या बोलेंगे। तो और घोड़बंदर भी पूरा जाम रहता है, क्योंकि सब वर्किंग वाला रहता है और रोड कोई काम भी चल रहे, तो उस वजह से थोड़ा दिक्कत आती है। अगर काम जो बोलते हैं वही करके देते हैं कि कस्टमर को किधर भी दिक्कत ना आए, कस्टमर जो भी गाड़ी चलाए एकदम परफेक्ट चले। अभी हम लोग कितने टाइम से राउंड मार रहे, एक बार भी गाड़ी में दिक्कत आए? बिल्कुल भी नहीं। कम से कम हमको कितना टाइम हो गया? ये मैं ऑलमोस्ट 6 किलोमीटर चला चुके हैं हम लोग। 6 किलोमीटर चला चुके हो। हाँ। आपको जो दब रहा था वो सब सॉल्व हुआ? बिल्कुल, देख सकते हैं ये गाड़ी CNG पे ही चल रही है, पेट्रोल पे नहीं है। तो जो भी है, आप मुझे लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें और अपने छोटे भाई को सपोर्ट करें। क्यों? क्योंकि हम लोग जेन्युइन काम करते, ऐसा नहीं है हम लोग, हमारे पास जो भरोसे पे आएगा यूटर्न है, जो हमारे पास भरोसे पे आएगा हम वही काम करके देंगे और सामने काम करके देंगे। थैंक यू सो मच।